होली के रंग मजेदार चुटकुलों के संग। होली की सुंदर सुबह थी। सूरज की किरणें खिड़की से झांक रही थीं। छोटा गुल्लू आज बहुत उत्साहित था। उसने अपनी सबसे बड़ी और सबसे रंगीन पिचकारी निकाली। आज उसे पूरे मोहल्ले को रंगों से सराबोर करना था। वो दबे पांव अपने दादाजी के कमरे की ओर बढ़ा। गुल्लू जैसे ही दादा रघु पर पानी डालने वाला था, दादाजी अचानक मुड़ गए। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, ठहरो गुल्लू, रंग डालने से पहले एक शर्त है। तुम्हें मेरा एक चुटकुला सुनना होगा। अगर तुम नहीं हंसे तो तुम मुझे भिगो सकते हो। गुल्लू तैयार हो गया। दादा रघु ने गला साफ किया और बोले, एक बार एक कंजूस आदमी होली खेल रहा था। उसके दोस्त ने पूछा, अरे भाई, तुम सिर्फ एक ही गाल पर रंग क्यों लगवा रहे हो? कंजूस बोला, भाई, अगर एक गाल देखकर ही पता चल रहा है कि होली है तो दूसरे गाल पर रंग बर्बाद क्यों करना? ये सुनकर गुल्लू अपनी हंसी नहीं रोक पाया। वो लोटपोट होकर हंसने लगा। उसकी पिचकारी उसके हाथ से छूट गई और सारा पानी जमीन पर गिर गया। दादाजी ने चुपके से गुल्लू के गालों पर गुलाबी गुलाल लगा दिया और बोले, बुरा न मानो, होली है। फिर दोनों घर से बाहर निकले। सड़क पर ढोल की आवाज गूंज रही थी। उन्हें अपनी पड़ोसन बिमला काकी मिली। बिमला काकी सफेद साड़ी पहने हुए थीं और उनके हाथ में रंगों की बाल्टी थी। दादा रघु ने आगे बढ़कर उन्हें होली की बधाई दी। बिमला काकी ने कहा, रघु भाई, एक चुटकुला मेरे पास भी है। एक बच्चा अपनी माँ से बोला, माँ, आज मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। माँ ने पूछा, क्यों बेटा? बच्चा बोला, आज होली है और टीचर ने कल कहा था कि कल हम स्कूल में रंग जमाएंगे। गुल्लू ये सुनकर खिलखिला उठा। आगे बढ़ते हुए दादा रघु ने एक और मजाक छेड़ा, गुल्लू, जानते हो होली और होमवर्क में क्या समानता है? दोनों में ही लाल पीला होना पड़ता है। बस फर्क इतना है कि होली में हम खुशी से होते हैं और होमवर्क में मम्मी के डर से। दोपहर तक सारा मोहल्ला रंगों के सागर में डूब गया था। गुल्लू और दादा रघु एक बेंच पर बैठ गए। दोनों सिर से पांव तक नीले, पीले और हरे हो चुके थे। गुल्लू ने देखा कि दादाजी की सफेद मूछें अब पूरी तरह से बैंगनी हो गई थीं। तभी गुल्लू को एक शरारत सूझी। उसने चुपके से एक गुब्बारा पानी से भरा और उसे हवा में उछाला। उसने सोचा था कि वो दादाजी पर गिरेगा, लेकिन हवा के झोंके से वो गुब्बारा वापस गुल्लू के ही सिर पर आ गिरा। दादा रघु ने गुल्लू को गले लगा लिया और कहा, देखा गुल्लू, जो दूसरों को भिगोता है वो खुद भी भीगता है। उस दिन गुल्लू ने सीखा कि होली सिर्फ रंगों का नहीं, बल्कि सबके साथ मिलकर हंसने और खुशियां बांटने का त्योहार है।